भालू एक बड़े और चमचमाते मॉल में जाता है। वह बहुत खुश होता है। वह अलग अलग दुकानों में घूमता है, खाने के स्टॉल को सूंघता है और रंग बिरंगी बोतलों को देखता है। उसे एक चमकदार परफ्यूम की बोतल मिलती है, जिसे वह जूस समझकर पीने लगता है। अचानक भालू जोर जोर से चीखने लगता है। लोग उसे हैरानी से देखने लगते हैं। उसकी जोरदार छींकें डिस्प्ले गिरा देती हैं। खरीदार डर से इधर उधर भागने लगते हैं। शर्मिंदा और घबराया हुआ भालू आखिरी बार छींकता है और मॉल से भाग जाता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।